हेलो दोस्तों, ये इको गाड़ी है और हम इसका जो है फैन बेल्ट चेंज करने वाले हैं। ये फैन बेल्ट तो नया है, लेकिन इसका जो ये एसी वाला फैन बेल्ट है ये तो नया है, लेकिन जो इसका अल्टीलेटर वाला बेल्ट है, वाटर पंप वाला बेल्ट है, ये देखिए कटा हुआ है, इधर से देख सकते हैं। ये देखिए, तो भाई ये क्या करता है, आवाज़ करता है और ये मॉर्निंग टाइम ज़्यादा आवाज़ करता है। कभी भी आपकी कोई भी गाड़ी है तो अगर आपको चूं चूं की आवाज़ आती है इंजन स्टार्ट होने के बाद तुरंत, और ये सुबह में ज़्यादातर ऐसी आवाज़ें आती हैं, तो आपको समझ जाना है या तो आपका फैन बेल्ट ही ख़राब है। ज़रूरी नहीं है कि ट्रांसफर बेयरिंग ख़राब हो, लेकिन फैन बेल्ट ही इस कंडीशन में ख़राब होता है। तो अभी हम इसका जो फैन बेल्ट है वो निकालने वाले हैं। ये देखिए, ये देख रहे हो ना, यहाँ से डैमेज है, हम निकालेंगे। और दूसरी बात, इसका भाई इस गाड़ी की सर्विस कंपनी में होती है और कस्टमर जो है कंपनी से ही सर्विस कराते हैं। इसका जो चेम्बर नट था, ये कंपनी वालों ने क्या किया, चेंज तो किया नहीं, चेम्बर नट हो गया इसका स्लिप। भाई का इंजन सीज होने से बचा। यदि आज हम इसे गाड़ी को नहीं खोलते, इसकी सर्विस नहीं करते, नट देखो हमने दूसरा डलाया है, तो भाई गाड़ी का इंजन सीज हो जाता। तो अभी हम इसको ये काम साफ करके लगाएंगे।